काठी पे घोड़ा दौड़े जंगल दूर पड़ा थोड़ा। चल मेरे घोड़ा की काठी पे घोड़ा दौड़े जंगल दूर पड़ा थोड़ा। चल मेरे घोड़े टिक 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 नन्हा सवार है बहुत चलिक। घोड़ा बोले हिन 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 मस्ती करता दिन भर किन किन। लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा दौड़े जंगल दूर पड़ा थोड़ा। लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा जंगल दूर पड़ा थोड़ा। काठी झूले धूप में हल्की हवा चले तो लगे सुहानी पलकी। काठी झूले धूप में हल्की हवा चले तो लगे सुहानी पलकी। चल घोड़ा चल उड़ता जाए नन्हा बच्चा खूब इतराए। किरकिरे टम टम रास्ता प्यारा घोड़ा तेरा सबसे प्यारा। लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा दौड़े जंगल दूर पड़ा थोड़ा। लकड़ी की काठी काठी पे घोड़ा दौड़े जंगल दूर पड़ा थोड़ा। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जॉनी जॉनी यस पापा मुस्कुराया बोला हाँ पापा। चीनी खाई बताओगे आप? जॉनी बोला नहीं पापा। झूठ बोला पूछा पापा। जॉनी बोला नहीं पापा। मुंह खोलो हा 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 सबने देखा हा हा हा। जॉनी हंसा खेला कुत्तर खिलौनों से घर भर गया पापा बोले अच्छे बनो सच बोलो प्यारे जॉनी थे। जॉनी बोला सॉरी पापा गलती फिर न करूँगा एक। मम्मी आई प्यार लुटाया जॉनी को गले लगाया दे। मम्मी बोली बच्चे अच्छे जब वो सच कहते हैं चुप। जॉनी बोला मैं भी अच्छा सच की राह चलूंगा। घर में गूंजी हंसी खुशी खुशियों का मौसम आया। जॉनी जॉनी गुड बॉय बेटा सबने प्यार जताया। तो पढ़ो लिखो खेलो कूदो सबकी बात सुनो हो। सच बोलो अच्छे बनो यही है प्यारा मन पर पर। जॉनी जॉनी यस पापा सब बोले शाबाश बेटा एक। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिल्ली करती म्याऊं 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 घर में घूमे चाव चाव चाव। मूंछ हिलाए इधर उधर नजर लगाए दूध पर। कटोरी में दूध दिखा बिल्ली बोली वाह वाह। चाट चाट कर दूध पिया मुंह पे आया सफेद सा। पेट भर गया म्याऊं म्याऊं आराम करे सोफे पर जाऊं। तभी दिखाए एक नन्हा चूहा दुम हिलाए फुदक फुदक हुआ। बिल्ली बोली रुको जरा आज तुम्हारा नंबर भला। चूहा बोला चिंग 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 भागा ऐसे फुर से छी। टेबल कुर्सी डिब्बा पार चूहा निकला बहुत होशियार। बिल्ली हंसी हा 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 आज नहीं तो कल सही भला। दोनों बोले दोस्ती सही खेलेंगे मिलकर रोज यही ने। तोता हूँ मैं तोता हूँ हरे रंग का तोता हूँ। लाल लाल मेरी छोटी चोंच बोलूं हेलो रोज रोज। पेड़ों पर मैं उड़ता जाऊं सबको हंसता हंसता पाऊं। आम मिर्ची मुझे है प्यारी मस्ती में कटती दिन
अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। टोकरी हिली तो जाग गए थे, हंसते हंसते भाग गए थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। बैंगन ने लात मारी रो रहे थे, पापा ने पैसे दिए हंस रहे थे। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। दौड़े टमाटर लालू पास, बोले चलो खेले आज। भिंडी बोली झूला झूला, गाजर लाई मीठा हलवा। सबने मिलकर मस्ती की, खुशियों की हुई बरसात। आलू कचालू बेटा कहाँ गए थे? बैंगन की टोकरी में सो रहे थे। आलू कचालू। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डूबी डूबी डम डम, पानी बोले चम चम, मछली नाचे गोल गोल, हंसती खेले गोल गोल गोल। आ मिट्टी बोले कप टप टप, मेंढक बोला प्लप लप लप रे। बादल आए झूम झूम के, बारिश गिरी रूम झूम के चंबे। डूबी डम डम, बच्चे बोले यम यम यम, नाचो मस्ती करो खुशियों से दुनिया भरो। डूबी डम डम, बच्चे बोले यम यम यम। नाचो मस्ती करो खुशियों से दुनिया भरो। तितली उड़ी, बस में चढ़ी, खिड़की से बोले हाय। बड़ी दूर बस चली, हॉर्न बोला। तितली ने पंख हिलाया थोड़ा है, लाल सीट पर जाकर बैठी। नीली टोपी उसने पहनी, अंदर कंडक्टर बोला टिकट लो। तितली हंसी, मैं उड़ लूं तो बजरों की दरवाजा खुला। तितली उड़ी, बोला हाडेंग, गच्चे बोले क्या मजा का मजा। तितली आई, हंसी बिखरावे। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मस्ती और मजा, कालू मदारी और भालू मिलकर बच्चों को हंसाते हैं खेल। काला बंदर आया, कालू भालू लाया, टप्पू टप्पू कूदे दोनों बच्चों संग मुस्काया। कालू बंदर बोला चलो खेले खेल, भालू बोला हंसकर मुझे भी है मेल। कूदे नाचे ताली मारी, ढोलक बाजी आई तब, नाच नाच कर बच्चों ने खुशियों की धूम मचाई। कालू लाया केला, भालू लाया शहदियल, सबने मिलकर खाया, बन गया प्यारा सा शहर है। हंसते हंसते बोले सब, दोस्त बनो तुम सब। कालू बंदर भालू राजा खुशियाँ लाए अब चल। अगर आपको ऐसे ही हिंदी राइम्स, एनिमल पोएम्स और किड्स सॉन्ग्स पसंद हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।